हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू दिव्या वर्मा चैनल। आज हम बनाने जा रहे हैं पनीर टिक्का मसाला करी। तो ये जो रेसिपी है वो बहुत ही टेस्टी और यमी होती है। ये सभी को बहुत पसंद आने वाली है। तो आज हम ये रेसिपी आपके साथ शेयर करेंगे। तो इसे बनाना बहुत ही आसान है, बस आपके पास जरूरत वाले इंग्रेडिएंट्स होने चाहिए। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है 250 ग्राम पनीर। उन पनीर को आप इस तरीके से क्यूब्स में काटें क्योंकि हमें इन्हें फ्राई करना है। 2 बड़े चम्मच बटर यानी कि मक्खन, 1 बड़ा चम्मच बेसन, 3 हरे मिर्च साबुत, तेज पत्ता, लौंग, इलायची और दालचीनी, 1 छोटा चम्मच चीनी, ये ऑप्शनल है, 2 बड़े चम्मच ताजी दही, 2 मीडियम साइज के टमाटर की प्यूरी, 1 बड़े प्याज की प्यूरी, 2 बड़े चम्मच सरसों का तेल, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर 1 छोटा चम्मच, नमक स्वाद अनुसार, 1 छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, 1 छोटा चम्मच धनिया पाउडर, 1 छोटा चम्मच गरम मसाला। तो चलते हैं, रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें पनीर को मैरिनेट करना है। उसके लिए हमें जो बेसन हमने लिया है वो डाल देंगे एक बाउल में। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे आधी छोटी चम्मच, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। मिक्स कर देते हैं इन्हें। अब इसमें ये दही डालेंगे। दही को मिक्स करते हैं। तो दही वाली कटोरी में हमने 2 बड़े चम्मच पानी लिया है और फिर उसको ऐड कर रहे हैं। बेसन को इस तरीके से मिक्स करना है दही में। एक गाढ़ा बैटर बना के तैयार करना है। तो ये देखिए हमारा एक गाढ़ा बैटर बनके तैयार हो गया है। तो इस बैटर को आप अच्छी तरीके से फेंटें, इसमें कोई गुठलियां ना रहें। तो अब पनीर क्यूब्स को हम डालेंगे मैरिनेशन के लिए। तो अब पनीर पे इस तरीके से हमें कोटिंग करनी है और मैरिनेशन करने के बाद आप इसको ढककर फ्रिज में 10 मिनट के लिए रख दें ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। तो जब तक हमारा पनीर जो है वो सेट हो रहा है तब तक हम अपना मसाला तैयार कर लेते हैं। तो हम एक गैस ऑन करेंगे और पैन रखेंगे गर्म होने के लिए। जब पैन गर्म हो जाए तो उसमें हम 2 चम्मच तेल डाल देंगे। अब तेल को थोड़ा गर्म होने देते हैं। तो ये जो प्यूरी है वो सिर्फ प्याज की नहीं है, इसमें साथ ही साथ हमने 4 से 5 कली लहसुन की और 1 इंच का अदरक का टुकड़ा भी डाला था। तो इन तीनों चीजों की मिक्सचर प्यूरी है ये। यहाँ पे हमारा तेल गर्म हो गया है। अब इसमें हम डाल देते हैं छोटी इलायची और बड़ी इलायची, दालचीनी और तेज पत्ता और लौंग भी है इसमें। इसके बाद हम डालेंगे लहसुन, अदरक और प्याज की प्यूरी। तो इस प्यूरी को हमें ब्राउन होने तक पकाना है। गैस का फ्लेम हाई मीडियम रखना है। तो इस मिक्सचर से तेल अलग होने लगा है और ये ब्राउन भी हो गया है। तो हम गैस के फ्लेम को थोड़ा लो करेंगे और इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो पहले हम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, हल्दी पाउडर डालेंगे, धनिया पाउडर, गरम मसाला और नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। मिक्स कर देते हैं सभी मसालों को। और नमक हमने पनीर को मैरिनेट करते वक्त भी डाला था, तो इसीलिए आप इस मसाले में नमक थोड़ा ध्यान से डालें। इन मसालों को हमें सिर्फ कुछ ही सेकंड चलाने हैं। और अब इसमें डाल देते हैं टमाटर की प्यूरी। टमाटर की प्यूरी डालने के बाद गैस का फ्लेम थोड़ा सा हाई कर दें, यानी कि हाई मीडियम फ्लेम पर इस तरीके से चला चला कर पकाना है। और अब इसमें डाल देते हैं ये हरी मिर्च, इनको बीच से फाड़ दें, मिक्स कर दें। तो अब गैस का फ्लेम एकदम लो कर दें और इसको इस तरीके से इसमें पकने दें। और तब तक हम अपना पनीर जो हमने मैरिनेट किया है उसको फ्राई कर देते हैं। इसको हम ढक देंगे। रखते हैं एक पैन गरम होने के लिए और उसमें जब पैन गरम हो जाए तेल डाल देंगे। तेल को जितने दूरी में आपको पनीर को फ्राई करना है उतनी दूर में डाल दें। इस तरीके से सरफेस पे पूरा फैला दें। और अब एक एक पनीर उठा करके आप आराम से उसे फ्राई करें। तो जो पनीर अच्छे से फ्राई हो जाए उसको पलट दें, पलट कर दूसरी तरफ भी पका लें।
इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है। जब आप बनाएंगे और खाएंगे तो आपको भी बहुत ही पसंद आएगी ये रेसिपी। इस पनीर को हमेशा धीमी आंच पर ही पकाएं, वरना जो आपने बैटर लगाया है वो जलने लगेगा। और जो जो पनीर आपके फ्राई होके तैयार हो जाएं, आप उनको अलग प्लेट पे निकालते रहें। तो ये सारे मैरिनेटेड पनीर हमारे फ्राई हो चुके हैं। हम गैस को ऑफ करेंगे और इनको अलग बर्तन में निकाल लेंगे। तो हमारा ये टमाटर की प्यूरी भी बनके तैयार हो गई है। मसाला परफेक्ट तैयार हो गया है। अब इसमें हम चीनी डाल देते हैं। चीनी ऑप्शनल है। तो अब इन मसालों में हमें पानी डालना है। तो उसके लिए हमने ये जो बैटर बनाया था जिस बर्तन में, उसी बर्तन में पानी डालेंगे। तो जैसा आपको ग्रेवी की कंसिस्टेंसी चाहिए आप उस हिसाब से उतना पानी डालें। हमने यहाँ पे 1 कटोरी पानी डाला है और अब इसे इस तरीके से इसमें डाल दे रहे हैं। मिक्स कर दें। तो ये ग्रेवी हमारी अच्छे से मिक्स होके तैयार है। अब इसमें हम पनीर डाल देंगे जो हमने अभी भी फ्राई किया है। तो अब इसमें हम 1 चम्मच बटर डाल देंगे। पनीर को अच्छे से ग्रेवी में मिक्स कर दें। तो अब इसको मीडियम फ्लेम पर हम 2 मिनट के लिए ढक देंगे। तो 2 से 2.5 मिनट हो गए हैं। अब हम गैस को ऑफ करेंगे और हमारा जो पनीर टिक्का मसाला करी बनके तैयार है। इसका नाम ही खाली लंबा है लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी है। इसकी खुशबू बहुत अच्छी आ रही है, एकदम बटरी वाली फीलिंग आ रही है। तो ये देखिए हमारी जो रेसिपी है बनके तैयार हो गई है। इसका कलर भी बहुत अच्छा आया है। हम इसको सर्व करेंगे। इस सब्जी को अगर आप कभी भी ट्राई करें तो इसकी जो ग्रेवी है वो थोड़ी सी थिक रखें, यानी कि ज्यादा पानी ना डालें इसमें, तब इसको खाने में अलग ही स्वाद आएगा। तो ये देखिए हमारी कलरफुल पनीर टिक्का मसाला करी बनके तैयार हो गई है। मैं इसका नाम हमेशा भूल जाती हूँ, पर ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो आप जरूर इसे ट्राई करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें।